अस्सलाम वालेकुम भजन, ये हैं 30 मक्खी चीने बकरे। आपने बोला साबर पे वीडियो भेज दे, मैं आपको वीडियो भेज रहा हूँ। माशाल्लाह सारे 6 से 7 महीने के, और वज़न जो है ना 25 और 40 के दरमियान में। हाँ ना यार, वापस जल्दी का। माशाल्लाह नस्ल एक नंबर है, ठीक है ना। ये मुझे बताएं, मैं आपको वीडियो भेज रहा हूँ, मुझे जल्दी बताएं। इंशाल्लाह आज ही कार्गो करवा देते हैं, सुबह आपको मिल जाएंगे। अगर सुबह आना है तो आप आ जाएँ, नहीं आ सकते तो मैं आज ही कार्गो करवाता हूँ। 45 हज़ार रुपये के।